वेलकम बैक डियर स्टूडेंट। हमारा टाइपिंग का टेस्ट जारी है। आप अपना तारुफ करवाएं। जी, मेरा नाम जोहरा हुसैन है और मेरा टाइपिंग का पहला टेस्ट। जी, तो जोहरा हुसैन, हमें ये बताएं कि कंप्यूटर की जो नीचे ब्लू कलर की पट्टी है इसे क्या कहा जाता है? टास्क बार। ठीक है, टास्क बार। ठीक है, अपना टाइपिंग जारी करें। वेरी गुड, वेरी गुड। आपके 25 में से 25 मार्क्स आए हैं। थैंक यू सो मच।